This video is sponsored by SBO Digital Marketing. Join SBO Digital Marketing, work from home opportunities, mobile based part time job perfect for students, homemakers, and job seekers. Use your free time to earn, no fixed hours, work at your convenience. Just share and publish content, simple tasks, no selling or no referrals. Have a Facebook, Instagram, or YouTube account, you are already eligible. Earn daily income with instant payouts. Start from day one. Send your name and qualification on WhatsApp to 999-410-4160 and get full details instantly. SBO has really made me digitally skilled. ஸ்கிப் பண்ணாதீங்க பெரிய தப்பு. தினம் 300 ரூபாய் சம்பாதிக்க அரிய வாய்ப்பு. இன்ஸ்டாகிராம், ஃபேஸ்புக் பயன்படுத்த தெரிந்தால் போதும். கண்டென்ட் போஸ்ட் அண்ட் கண்டென்ட் பப்ளிஷிங் மூலமா தினம் 300 ரூபாய் சம்பாதிக்கலாம். இந்த வேலை செய்ய 5 நிமிடம் போதும். ஒர்க் ட்ரைனிங் சப்போர்ட், குரூப் கம்யூனிகேஷன் சப்போர்ட், ஆல் லாங்குவேஜ் கஸ்டமர் லைவ் சாட் சப்போர்ட், முக்கியமா சொந்தமா ஒரு பிசினஸ் ஸ்டார்ட் பண்ற அளவுக்கு உங்களால கற்றுக்கொள்ளவும் முடியும், சம்பாதிக்கவும் முடியும். இந்த வேலை வாய்ப்பு வழங்குவது 5 வருடத்திற்கு மேல ரன் ஆகிட்டு இருக்க நம்ம தமிழ்நாட்டு கம்பெனி ஸ்கூல் ஆஃப் பிசினஸ் ஆர்கனைசேஷன் பிரைவேட் லிமிடெட். மேலும் விவரங்களுக்கு டிஸ்கிரிப்ஷன்ல கொடுத்திருக்க நம்பருக்கு வாட்ஸ்அப் பண்ணுங்க. Hello guys, welcome back to my YouTube channel Cooking with Passion. So today I am going to show you how to prepare chicken stock. ठीक है, या तो फिश स्टॉक भी बना सकते हो, चिकन स्टॉक बना सकते हो, प्रॉन स्टॉक, मतलब यू कैन मेक एनी स्टॉक. जस्ट द बेसिक प्रोसीजर क्या होता है वो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ. सो टेक सम पीसेस ऑफ चिकन. अगर आप लोगों को ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए तो आप उस हिसाब से ले सकते हैं. This was like just for 2 people, so I took really minimal quantity because ना कोई खाएगा नहीं, then waste हो जाएगा. So be mindful, do not waste food items because खाना सबको नसीब नहीं होता है दोस्तों. There are people who beg to get food. So the chicken pieces that I am using, ये तो है जो बोन के साथ है जो मैंने अभी डाले थे, ठीक है. That were the normal chicken pieces, and this one that I am going to tear and put is neck pieces. चिकन के गले के pieces है. And if you guys are thinking like from where did I order it, मतलब इतने सारे ऐसे पैकेट में कैसे मिल जाते हैं. सो गाइस, बिग बास्केट है ना, बिग बास्केट में आप लोगों को सब कुछ मिलेगा. या तो आप लोग अलग से डिलीशियस का ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, फ्रेश होम, फ्रेश मीट, इनका ऐप डाउनलोड कर सकते हो. दे ऑल्सो सेल इट, सो इट्स वेरी इजी, यू कैन गेट इट फ्रॉम देयर इटसेल्फ. सो आप लोगों को एक अच्छे से कढ़ाई में इनको ले लेना है. तो मैंने दोनों को मिक्स करके लिया था बराबर. आप लोगों को भी इस हिसाब से ले लेना है. देन आप लोगों को इसको ना पहले अच्छे से वॉश कर लेना गाइस, बिकॉज इनमें जो थोड़ी सी प्रिजर्वेशन वाली गंदगी होती है उसको आप लोगों को निकालना ही है ना. तो उसको एक बार अच्छे से वॉश कर लीजिए, क्योंकि दैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप. उसमें खून लगा होता है, मतलब कुछ ना कुछ गंदा लगा होता ही है दोस्तों. सो इट्स योर ड्यूटी टू वॉश इट, बिकॉज आपका खाना, आपका पेट, आपकी सेहत. नाउ पुट वाटर. आप गर्म पानी में डाल सकते हो डायरेक्ट, वरना नॉर्मल वाटर ले लो आप. और इसको मतलब जितना आपको सूप बनाना है, ठीक है, उतना ही स्टॉक चाहिए होगा. तो उस हिसाब से, उस क्वांटिटी के हिसाब से आप पानी डाल लीजिएगा अपनी चिकन में या जो भी मीट आप ले रहे हो. क्योंकि पानी आप जितना डालोगे ना, स्वाद उतना ही फैलेगा दोस्तों. मतलब इसमें स्वाद ऊपर नीचे नहीं होता है. एक बार चिकन अपना पूरा जब स्वाद छोड़ता है तो फुल पानी में फैलता है, चाहे आपने पानी कम लिया हो या ज़्यादा. सो उसी हिसाब से क्वांटिटी लीजिएगा पानी की, जितना आपको सूप बनाना है. दैट स्टॉक इज इक्वल्स टू सूप का क्वांटिटी. सो बी माइंडफुल ऑफ पुटिंग वाटर इन दैट. तो बस आप लोगों को इसको गैस में चढ़ा देना है एंड पका लेना है. थैंक यू.